देश के किसानों को चाहिए ऐसे ट्रैक्टर्स जो हो टेक्नोलॉजी, ताकत और परफॉर्मेंस में सुपीरियर और हो जान और शान के प्रतीक। नए भारत के प्रगतिशील किसानों के लिए हम लेकर आए हैं आधुनिक तकनीक से लैस न्यू हॉलैंड सुपर सीरीज। 45 से 50 हॉर्स पावर की नई ट्रैक्टर रेंज, जिससे आपको मिले सुपीरियर टेक्नोलॉजी, सोच से ज्यादा ताकत और परफॉर्मेंस, साथ ही स्पेशियस प्लेटफॉर्म और आपका पसंदीदा लुक्स। सुपर सीरीज के हर ट्रैक्टर में है सुपीरियर टेक्नोलॉजी वाला ERGP ट्रांसमिशन, जिसमें आपको मिले स्ट्रेट एक्सल प्लैनेटरी ड्राइव, एप्ट्रा PTO, 1800 किलोग्राम हाई प्रिसिशन हाइड्रोलिक और सिंक्रो शटल जैसे एडवांस्ड फीचर्स। और इतना ही नहीं, सुपर सीरीज के हर ट्रैक्टर में है इंडिपेंडेंट PTO क्लच लीवर, डबल मेटल फेस सीलिंग, कांस्टेंट मेश आर्म फ्री ड्रॉप, 4 व्हील ड्राइव, MHD STS एक्सल, बेटर ergonomics, रोप्स और कैनपी। न्यू हॉलैंड सुपर सीरीज में पेश है 3600 TX सुपर हेरिटेज एडिशन। 47 हॉर्स पावर में पहली बार आपका विश्वसनीय और विश्व प्रसिद्ध FPT इंजन, जो दे दमदार परफॉर्मेंस और बेहतरीन माइलेज। न्यू हॉलैंड सुपर सीरीज यानी सुपीरियर टेक्नोलॉजी, जबरदस्त पावर और मॉडर्न फीचर्स के साथ बेस्ट इन क्लास कंफर्ट और लुक्स। सुपर सीरीज असली हीरो की ताकत है आधुनिक तकनीक। न्यू हॉलैंड, असली हीरो की असली ताकत।